तो खालिद ने एक हाथ में झंडा पकड़ के दूसरे हाथ से जब यूं तलवार लहराई ना, तो मेरे नबी ने फरमाया अल्लाह ने अपनी तलवारों में से एक तलवार को निकाल दिया है। उस दिन आपके हाथ से 9 तलवारें टूटी लड़ते लड़ते। अल्लाह ने इनके हाथों फतह नसीब किया। 3000 के लश्कर ने 1 लाख पे गलबा पाया, 1 लाख पे गलबा